والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما والحمد لله على كل حال محترم معزز علماء کرام نکاح کی نسبت سے اور نکاح کے ساتھ ساتھ دونوں قسم کی دعوت کی نسبت سے شریک ہوئے مہمانان اعزام اور ہر سننے والی ملت اسلامیہ کی ماں اور بہنوں انشاءاللہ مختصر وقت میں 20-25 منٹ کے اندر جس مقصد کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں نکاح کا مقصد ہے اس سے جڑی ہوئی کچھ باتیں قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ بھائیوں اور بہنوں کے سامنے بول کر مختصر سا یہ خطاب میں انشاءاللہ مکمل کروں گا میں نے اس موضوع کے لیے سورہ رعد کی ایک آیت کا ٹکڑا پڑھا ہے ترجمہ اردو زبان میں یہ ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ اور یقیناً ہم نے آپ سے پہلے بہت سے رسولوں کو بھیجا ہے اور ان رسولوں کے لیے اللہ نے جو لفظ استعمال کیا وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً ان رسولوں کی بیویاں بھی ہم نے بنائی اور ان کے بچے بھی ہم نے بنائے آپ اس آیت کو غور سے سنیں سورہ رعد کی آیت ہے ایک بار اور میں آیت اور ترجمہ کرتا ہوں ہم نے بہت سے رسولوں کو دنیا میں بھیجا ہے وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ آپ سے پہلے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً اور جتنے بھی رسول آئے سب کی بیویاں بھی تھی اور بچے بھی تھے تفسیر کی کتابوں میں ایک بہت بڑی کتاب ہے تفسیر قرطبی انہوں نے اس میں دو باتیں لکھی ہیں یہ دو اعتراضات اللہ کے رسول پر کیے گئے تھے اس کا جواب اللہ نے دیا ہے یہ آیت جواب ہے اس اعتراض کا جو نبی پر اس زمانے کی یہودیوں نے کیا تھا سمجھے آپ ہر زمانے میں لوگ اللہ کے رسول کو صلی اللہ علیہ وسلم بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور اس زمانے میں یہودیوں نے کچھ کہا امام قرطبی رحمت اللہ علیہ کا لفظ یہ ہے ان الیہود عابوا علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم الازواج یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر عیب لگانے کی کوشش کی شادیوں کے مسئلے میں کون سے مسئلے میں شادی کے مسئلے میں آج بھی کوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شادی کے مسئلے میں ہی بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں کبھی حضرت عائشہ کا ذکر اٹھا لیتے ہیں رضی اللہ عنہ کبھی 11 شادیوں کو اٹھا لیتے ہیں آپ سنیے اس زمانے میں بھی یہودیوں نے اس مسئلے کو اٹھایا تھا عابوا علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم عیب لگایا نبی پر علی الازواج اور ان کا لفظ یہ ہے ما نرى لهذا الرجل همتا الا النساء والنكاح اس آدمی کو سوائے عورتوں کے اور نکاح کے دوسرا کوئی کام نہیں ہے ان کا لفظ دیکھو وَلَوْ كَانَ نَبِيًّا لَشَجَلَهُ أَمْرُ النُّبُوَّةِ اگر یہ نبی ہوتے تو نبوت کا کام کرتے ہیں اتنے نکے کیوں کیے ہیں سبحان اللہ سمجھے ان کا اعتراض سمجھے عربی میں نے پڑھا بھی ہے اور ترجمہ بھی میں نے تمہارے سامنے کیا ہے اللہ نے یہ آیت اتاری اور جواب اللہ نے دیا آیت اللہ نے اتاری نبی کی طرف سے اور جواب اللہ نے دیا آیت کیا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ آپ سے پہلے جتنے رسول آئے ہیں سب نے شادیاں کی ہیں آپ اکیلے شادی کرنے والے نہیں ہیں اگر یہودی یہ اعتراض کر رہے ہیں آپ ان کے سامنے بتائیے آپ جسے نبی مانتے ہیں موسیٰ علیہ السلام انہوں نے بھی نکاح کیا ہے سبحان اللہ یہ جواب اللہ کی طرف سے ملا پہلا جواب دوسرا جواب خود یہ کہتے ہیں امام قرطبی رحمت اللہ علیہ اس آیت کریمہ کے اندر وَالثَّانِ هَذِهِ الْآيَةُ تَدُلُّ عَلَى التَّرْغِيبِ فِي النِّكَاحِ
ये आयत निकाह करने पर उभारती है और उनका ही एक लफ्ज है। ये आयत में अल्लाह तबारक व तआला ने बताया है निकाह करना हाजी सुन्नतुल मुरसलीन। क्या लफ्ज है बोले मेरे साथ? हाजी सुन्नतुल मुरसलीन। ये सारे मुरसलीन की सुन्नत है, सारे पैगंबरों की सुन्नत है। सुभान अल्लाह, हम जहां भी निकाह में जमा होते हैं, चाहे ये निकाह हो जो कोई और निकाह हो, तो हम सारे नबियों की सुन्नत जहां अदा की जाती है उस मजलिस में हम जमा होते हैं। लोगों को निकाह को बुलाना बड़ा मुश्किल है। छोटा बच्चा जाकर बुलाया तो नहीं आते, घर में बड़ा आदमी जाकर बुलाना, मर्दों को मर्द बुलाना, औरतों को औरतें बुलाना, अगर बुलाने में जरा बराबर भी कमी पेशी हो गई फिर नाराजगियां सारी जिंदगी भर होती है। फिर भी हम कुरान और हदीस को मानने वाले, फिर भी हम अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करने वाले। मैंने 10 मरतबा यह कहा है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु की हथेली में रंग देखा था और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद पूछा, ये क्या भाई तुम्हारा रंग क्या है? अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा मैंने निकाह कर लिया है। नबी को नहीं बुलाए निकाह की मजलिस में, अल्लाह के रसूल को नहीं बुलाए। यह भी हदीस है, ये भी हदीस है। सुभान अल्लाह, जी हाँ, नबी को नहीं बुलाया। और ये आप बताएंगे मुझे शादी में सबसे मुश्किल काम कौन सा है? आप मुझे बताएंगे शादी में सबसे मुश्किल काम कौन सा है? बोलिए ना, रुखे बांटना। जी कितना सोच सोच कर भी बांटे कोई ना कोई छूट जाता है। कितनी गहराई से भी बांटे, कैसे भी तरतीब बनाए, कोई कहीं ना कहीं रह जाता है। यहां नबियों के इमाम को नहीं बुलाया गया शादी में, अल्लाह के रसूल को नहीं बुलाया गया शादी में। अब्दुर्रहमान बिन औफ ने निकाह कर लिया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस निकाह में शरीक नहीं है। आप हथेली देकर पूछते हैं, क्या अब्दुर्रहमान मैंने निकाह कर लिया है? दूसरा सवाल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, महर में क्या दिए मेरे भाई? महर में क्या दिए मेरे भाई? जोड़े में कितना लिए? नहीं, जोड़े में कितना लिए? नहीं, सुनो गौर से, महर में क्या दिए? महर में क्या दिए? बहुत सारे लोग, हमें नबी से मोहब्बत है, हमें नबी से इश्क है। अरे हमें नबी से मोहब्बत भी है और नबी के फरमानों से भी मोहब्बत है, यही हमारे में तुम्हारे में फर्क है। हमें नबी से भी मोहब्बत और नबी के फरमान से भी मोहब्बत, और जिंदगी में कोशिश ये रहती है जहां तक मुमकिन हो नबी के फरमानों के मुताबिक जिंदगी गुजारी जाए। आपको नबी से मोहब्बत है, फरमाने नबी से मोहब्बत नहीं। इसलिए कि तुम्हारे सामने मैं मस्जिद नबवी में बैठकर, एक साहब मेरे साथ उम्रे पे आए थे, 4 किताबें लिखे हैं। कितनी? 4 किताबें। उनके साथ बैठकर जब बातचीत हुई, मैंने उनसे यही लफ्ज पूछा, आपको नबी से मोहब्बत है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन नबी का फरमान जहां आता है आप नहीं मानते। मैं आपके सामने फरमान दे रहा हूं, ये नबी का फरमान, ये नबी का कौल, ये नबी की हदीस है, आप कहते मोहब्बत है लेकिन मानेंगे नहीं। ये कैसा कैसी मोहब्बत है? उंगली ऐसा उठाया तो इधर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र है, दिख रही है कब्र। हम यहां बैठ के गुफ्तगू कर रहे हैं, यहां बैठ के मैं और गुफ्तगू कर रहे हैं, अल्लाह तो गवाह रहे ना। उस आदमी ने मुझसे यह कहा, आप जो भी बोल रहे हैं हजरत सही है। 4 किताबें लिखा है, वो कितनी आथर है, मुसन्निफ है, क्या करूं, एक एक घोड़े के घर से ले लगा गया हूं। आखिर में कहां आ गए हो? एक एक बहू एक एक घर से लेकर आ गया हूं, माहौल से मजबूर हूं, खानदान से मजबूर हूं। नबी का फरमान क्या है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, क्या भाई दिया महर में क्या दिए? अल्लाह हम सारे लोगों को इस पे तवज्जो देने की तौफीक अता फरमाए। महर जोड़े नहीं। अभी 3 दिन पहले सुना मैं, 20 लाख रुपए लोगों ने पूछा, सामने वाले लोगों ने 12 लाख रुपए कहा, 20 और 12 के चक्कर में रिश्ता टूट गया था जी, 20 और 12 के चक्कर में रिश्ता टूट गया, अल्लाह हिफाजत फरमाए। तो सामने से अब्दुर्रहमान बिन औफ ने कहा, खजूर के अंदर जो बीज आता है, जिसे हम खजूर की, हाँ, उसके बराबर मैंने सोना महर में दिया। अल्लाह अकबर। फिर अल्लाह के रसूल कहते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, औली मौलो विशात, औली मौलो विशात, भाई वलीमा करो, ये बकरी काटो, कम से कम बकरी काटो, एक ही दावत है निके में, और वो वलीमे की।
एक ही दावत है, घुमा फिरा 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 कर भी देखे निकेह के अंदर एक ही दावत मिलेगी। फिलहाल जहां से बात रुकी है, बात लेकर जाके थोड़ी देर में खत्म करते हैं इंशाल्लाह ताला। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मांग कर वलीमे की दावत खाई है, औली मलो बिशा, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लफ्ज है। एक और हदीस में सही बुखारी की हदीस है, जिसको वलीमे की दावत दी जाए और कोई उजर ना हो, कोई उजर ना हो, कोई बहाना, बहाना तो उजर के लिए अलग लफ्ज है, कोई मजबूरी ना हो, हम अच्छे लफ्जों में कहें, तो वो उसके बावजूद ना जाए वलीमे की दावत को, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फकत आसा अबुल कासिम, फकत आसा अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर किसी को वलीमे की दावत दी जाए, कोई उज़्र नहीं है, इसके बावजूद वो नहीं जा रहा है वलीमे की दावत को, उसने नबी की ना फरमानी की। अबुल कासिम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुनियत है, उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ना फरमानी की। वलीमे की दावत एक ही दावत, अल्लाह ताला मुसलमानों को इसकी तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला ये जहेज की शक्ल में जो निकाहों की दावतें हैं इसे हटाकर अल्लाह जो मसनून दावत है वलीमे की दावत, अल्लाह ताला इसे करने और कराने की तौफीक अता फरमाए। एक बात पता चली, निकाह करना नबियों की सुन्नत को अदा करना, दूसरी बात निकाह करना खुद हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अदा करना है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लफ्ज है, हम पढ़ते हैं निकाहों की मजलिस में अन निकाहों में जोर से अन निकाहों में निकाह करना मेरी सुन्नत को अदा करना है। मैं सारे मालदारों से इल्तिमास, इल्तिजा और दरखास्त है, निकाह तुम्हारी ख्वाहिश का नाम नहीं है कि मेरा बेटा है, मेरा पैसा है, मेरी बेटी है, मेरा पैसा है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया निकाह मेरी सुन्नत को अदा करने का नाम है, नबी की सुन्नत का मजाक उड़ाने का किसी को हक नहीं है। वो तुर्रम खान वो मालदार कितना भी बड़ा रहे, वो कितना भी बड़ा मालदार रहे, निकाह जब नबी की सुन्नत है, सुन्नत को सुन्नत के तरीके पर अदा करो, सुन्नत को तुम्हारी मर्जी और तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक लेकर मत जाओ। क्या अल्लाह ने दौलत दे दिया है, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, लाखों में नहीं करोड़ों में खर्च करते हैं, करोड़ों में खर्च करते हैं और ये कहते हैं मेरा पैसा, ये शान है इसकी, मेरा पैसा मैंने कमाया है, तेरा कुछ नहीं है, जो कुछ है वो अल्लाह का है। क्यों इतना करता है मेरे भाई। अन्निकाहु मिन सुन्नती, वो सारे मालदार जिनको ये हदीस पसंद नहीं है, वो चाहते हैं कि हम अय्याशी करें, नाच दिखाएं निकाहों में, नाच दिखाएं, इसराफ करें, उनके निकाह में ये हदीस मत पढ़ो। अन्निकाहु मिन सुन्नती, नबियों की सुन्नत है निकाह करना, और खास तौर से हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है निकाह करना। तीसरा लफ्ज निकाह के बारे में हदीस का लफ्ज यह है, इदा तसव्वजल अब्द फकद इस्तकमल निस्फ़ दीन फलितकिल्लाह बिन्निस्फ़ अल-बाकी, ये हमारे नबी के अल्फाज हैं। जब एक बंदा मोमिन निकाह करता है, आधा दीन उसने मुकम्मल कर लिया है, बाकी आधा दीन में उसको अल्लाह से डरना चाहिए। उलमाए किराम कहते हैं नमाज के लिए आधा दीन का लफ्ज नहीं है, ज़कात के लिए नहीं, हज के लिए नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने निकाह के लिए कितना बड़ा लफ्ज इस्तेमाल किया है। निकाह करना आधे दीन को मुकम्मल करना है, अल्लाहु अकबर। निकाह इबादत नहीं है, बहुत बड़ी इबादत है, बहुत बड़ी इबादत है। एक आधा दीन मुकम्मल होता है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं फखर से कहता हूं, आप भी कहिए। एक हमारा मुसलमान भाई है, आधा दीन आज उसका मुकम्मल हुआ है, हम उसमें शरीक हुए हैं। निकाह करना आधा दीन मुकम्मल करना है। निकाह के बारे में एक आखिरी लफ्ज, कुरान मजीद में अल्लाह अज़्ज़ा वजल ने पारा नंबर 20 पर एक, आयत नंबर 20 पर एक सूरह रूम के अंदर अल्लाह ने कहा वमिन आयातिही अन खलक लकुम मिन अनफुसिकुम अज़्वाजा, अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, अल्लाह ताला ने तुम्हारे अंदर से तुम्हारा जोड़ा बनाया है। कहां से बनाया? जोड़े किसने बनाए? अल्लाह ने बनाए। मेरा तो ये मानना है अच्छे रिश्ते अगर बाजार में बिकते तो गरीब को एक भी अच्छा रिश्ता नहीं मिलता, सारे अच्छे रिश्ते मालदार खरीद लेकर चले जाते। रिश्ते अल्लाह ने अपने पास रख लिए हैं और अल्लाह जिसे चाहता है अच्छा रिश्ता देता है, मगर मांगना हमारा फर्ज है जिंदगी में। हम मांगे अच्छे रिश्ते के बारे में एक हदीस है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अगर ऐसा रिश्ता तुम्हारे घर को आए
अल्लाह के रसूल फरमाते हैं हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इसके राजी हैं, इज़ा अताकुम मन तरज़ूना फी दीनिही व खुलुक़िही फसब्बिहू। एक ऐसे बच्चे का रिश्ता तुम्हारे घर को आया, दो बातें उसमें अच्छी हैं। कितनी बातें? अल्लाह के रसूल कह रहे को, अल्लाह के रसूल कह रहे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन तरज़ूना दीनहु व खुलुक़हू, दीनदारी उसकी अच्छी है। अल्हम्दुलिल्लाह, क्या चीज है? दीनदारी अच्छी है। और दूसरी चीज जो नबी कह रहे हैं वो खुद कहूं, उसका कैरेक्टर अच्छा है, अखलाक अच्छे हैं, बहन के साथ मामला अच्छा है, माँ के साथ मामला अच्छा है, रिश्तेदारी को जोड़ने वाला बच्चा है, नरम गुफ्तगु करता है, नमाज की पाबंदी करता है, फजर की पाबंदी करता है, ऐसे बच्चे का रिश्ता तुम्हारे घर को आया है। सुभान अल्लाह। आप ये मत पूछो कितना कमा रहे, ये मुश्रिका है तभी उठा को दे रहा थी, खबर परस्त है तभी उठा को दे रहा थी, जी हाँ खबर परस्तों को उठा के दे देते हैं। इधर नबी कह रहे हैं दो बातें देखनी है, दो बातें लड़के में देखनी है, दीन और खुल्क। एक उसका दीन है और दूसरा उसके अखलाक है। शादी करके दे दो, नबी का लफ्ज है, पर सब की जू उससे निकाह करो, अगर नहीं करोगे जमीन में फसाद होगा, जमीन में फसाद होगा, खानदान में फसाद होगा, जिंदगी में कभी सुकून नहीं आएगा। अच्छा रिश्ता नसीबों से आता है। अल्लाह से मैं दुआ करता हूं, अभी खत्म नहीं किया, पांच मिनट में खत्म करूंगा। हर बच्ची को अल्लाह अच्छा रिश्ता अता फरमाए। अल्लाह जितने हमारे भाई बहन यहाँ मौजूद हैं अपनी अपनी बच्चियों के लिए बहुत परेशान रहते हैं, अल्लाह अज़्ज़ोजल हम सबको अल्लाह तबारक व तआला हमारी बच्चियों को नेक साले अच्छे अखलाक वाला एहतराम और इज्जत करने वाला अल्लाह ऐसा रिश्ता अता फरमाए। मेरे भाई ये रिश्ते के ताल्लुक से कुछ बातें थी। अभी एक अहम चीज है जिसे तकरीबन हर मजलिस से निकाह में मैं कहता हूं, वो चीज बोलकर इस मुख्तसर खुतबे निकाह कहो या इस दिवाजी रिश्ता कहो, इसे मैं इंशाल्लाह खत्म करना मुनासिब समझता हूँ। इंशाल्लाह तबारक तआला 7:30 बजे वक्त है दावत का, उस वक्त तक हम इस चीज को इंशाल्लाह ताला खत्म कर लेते हैं। इंशाल्लाह तबारक तआला इस रिश्ते की बड़ी अहमियत है। मैं भाइयों से गुजारिश करता हूँ, बहनों से गुजारिश करता हूँ, छोटी छोटी बातों के लिए इस रिश्ते को मत तोड़ो। शादीशुदा रिश्ता बड़ा अहम रिश्ता होता है, बड़ा अहम रिश्ता होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ को झूठ नहीं माना है इस रिश्ते को जोड़ने के लिए। अल्लाह अकबर, मेरा लफ्ज नहीं समझे आप, मेरा लफ्ज नहीं समझे आप। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो झूठ नहीं है, उस झूठ पर भी सवाब है। अगर मियां बीवी लड़ लिए हैं, मियां बीवी का रिश्ता टूटने वाला है, अगर बीच में जाकर झूठ भी बोलते हैं वो झूठ पर तुम्हें सवाब मिलेगा। ये मेरे नबी ने कहा लैसल कदा, लैसल कदा वो झूठा नहीं है, अल्लज़ी यम्मी बैनन्नास, जो लोगों को मिलाने के लिए जाकर कुछ झूठ बोलता है। इसकी क्या अहमियत आप समझ सकते हैं? अल्लाह ने कुरान मजीद में इस रिश्ते को अल्लाह ने एक नाम दिया है। आप बताएंगे क्या नाम है वो रिश्ते का? अल्लाह ने दिया है। अल्लाह हमारे बच्चों को उसकी तौफीक अता फरमाए। जी अल्लाह ने नाम दिया है, सुभान अल्लाह, हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, तुम्हारे लिए वो कपड़ा है और तुम उसके लिए कपड़ा हो, तुम उसका लिबास हो वो तुम्हारा लिबास, तुम उसका लिबास हो वो तुम्हारा लिबास है। ये मिसाल अल्लाह की दी हुई है। लिबास पहनते हैं अंदर के आयब छुप जाते हैं, कितने दाग धब्बे हैं छुप जाते हैं। बीवी शौहर के धब्बों को छुपाए, आयबों को छुपाए, शौहर बीवी के आयबों को छुपाए, चार लोगों के सामने उछाड़ के कभी ना डाले, अगर डालती है कुरान में अल्लाह ने जो जिक्र किया उसके खिलाफ जाते हैं हम। चार लोगों के सामने बैठकर हल्ला नहीं मचाना है। हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन। फिर आखिरी बातें, वक्त बिल्कुल हमारा हो चुका है, आखिरी दो तीन बातें आपके सामने। इस रिश्ते को बचाने के लिए हमें क्या करना है? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या हुक्म दिया है? सबसे पहले माँ और बहनें आपसे मेरी गुजारिश है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये लफ्ज गौर से सुने। हदीस है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों से कहा है, फंदुरी अईना अंति मिन फइन्नमा हुवा जन्नतुकी व नारुकी। ये अल्लाह के रसूल का लफ्ज है। हर औरत अगर मेरी बात पहुंच रही है, हर बच्ची जिस तक मेरी बात पहुंच रही है, इस रिश्ते के छोटी बातें मैं नहीं रहना चाहती। और वो रंग और वालिद भी ऐसे थे, बेटा तुझे तकलीफ हो रही छोड़ दू, कैसा बोलते हैं, तुझे तकलीफ हो रही बेटा छोड़ दू, तेरा बाबा जिंदा है, कैसा तेरा बाप जिंदा है। बड़े भाई साहब शादी होने से पहले तक, जब उनकी शादी होती है तो फिर बदल जाते हैं, शादी होने से पहले तक तेरा भाई जिंदा है, तेरा बाप जिंदा,
मामला है, हजरत अली और हजरत फातिमा में इख्तलाफ हुआ, आपस में लड़ाई हुई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत फातिमा के पास गए रजी अल्लाह अन्हा, पूछे अली कहाँ है, कहा कुछ नोक झोंक हो गई है, आपस में कुछ बहस मुबाहसा हो गया है, कहाँ है पता नहीं मुझे, भूखते हुए अल्लाह के रसूल गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। टेंशन होता है सबके घरों में, कुछ ना कुछ होता है, नबी के दामाद और नबी के बेटी के साथ हुआ है, नोक झोंक हो गई और ससरे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दामाद को भूखते हुए जा रहे, मेरा दामाद किधर है, अल्लाहु अकबर, कहीं मिले नहीं, मस्जिद में गए तो लेटे हुए थे, हजरत अली सोए हुए थे, कपड़ा हटा हुआ था और कपड़ा हटने की वजह से बदन के ऊपर मिट्टी लगी हुई थी। अल्लाह के रसूल गए का या अबद तुराब, क्या बोले, या अबद तुराब, अय मिट्टी के बाप, अय मिट्टी, पूरा पूरा बदन मिट्टी में लग गया था, इसलिए कहा अय मिट्टी के बाप उठो, हाथ पकड़ कर उठाए दामाद को और लेकर आए, हजरत फातिमा से कहा आइंदा अगर इनको नाराज करोगी मैं तुमसे बात छोड़ दूंगा, मैं तुमसे गुफ्तगू नहीं करूंगा, तो रहमतुल्लिल आलमीन की बेटी है, इमामुल अंबिया की बेटी है, इसलिए तेरे नहीं, अगर बाप शय देगा बेटी को वो जिंदगियां आगे नहीं चलेंगी, वो जिंदगी आगे नहीं चलेगी मेरे भाइयों, आगे नहीं चलेगी, अल्लाह के रसूल का लफ्ज है फमदूरी यही नाम थी में, अरे औरतों नबी कह रहे हैं तुम देखो तुम तुम्हारे शौहर के साथ कैसा मामला कर रही हो, माफी चाहता वक्त हो गया है दो तीन मिनट, फरिन नमा हुआ जन्नतों की वना रोखी, तुम्हारा शौहर तुम्हारी जन्नत भी है, तुम्हारा शौहर तुम्हारी जहन्नम भी है, अल्लाह अकबर, अगर उसकी बात मानोगी तो जन्नत मिलेगी, अगर उसकी बात नहीं मानोगी तो फिर जहन्नम मिलेगी जी, फरिन नमा हुआ जन्नत की वना रोखी, सुभान अल्लाह, मेरे भाई औरतों के ताल्लुक से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह लफ्ज इस्तेमाल फरमाया, और साथ में मर्दों के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हदीसें बयान फरमाई, जहां औरतों से कहा वहां मर्दों से भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है, मैंने बड़ी अहमियत से वो हदीस नोट की है, खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिही व अना खैरुकुम लिअहली, अल्लाहु अकबर, हर नौजवान यह ज़हन में रखे, सबसे बेहतर तुम में वो है जो घर वालों के साथ बेहतर है और मैं मेरे घर वालों के साथ बेहतर, अल्लाह अकबर, बाहर साहिब के चर्चे हैं, हाजी साहब नमाजी बड़ी दाड़ियां जोरों को शौहर अच्छा लग सही है, फंसी उर्दू ही है, बीवियों को शौहर जानवरों की तरह मारते हैं, कैसे मारे तो खून आना, क्या मर्दानगी है उनकी, सुभान अल्लाह, मारे तो खून निकलना, ऐसे मारते हैं, अल्लाह के रसूल ने फरमाया अच्छा वही आदमी है अपने घर वालों के साथ जो अच्छा है और मैं मेरे घर वालों के साथ अच्छा हूं, हमारी कोशिश होती है अल्लाह के नबी ने नमाज कैसे पढ़ी वैसे पढ़े, होती नहीं होती है, मुझे जवाब देते जाए, हमारी कोशिश होती है नबी ने हज कैसे किया वैसे करें, कोशिश ऐसी कीजिए नबी जैसे शौहर थे, इंशाअल्लाह मैं भी वैसा शौहर बनूंगा, बोलो जी, यहां नहीं बनेंगे, झाड़ू लेकर कचरा झाड़ते थे, झाड़ू लेकर कचरा झाड़ते थे, नौजवानों को बड़ा शौक है ऊपर का बटन खोलकर अंदर की चैन दिखाते हैं, अंदर की चैन दिखाते हैं, ये सलामी में मिली है बेशर्मो, ये सलामी में मिली है, और आजकल जो है वो सुनने का नहीं है ना, मार्केट नहीं चल रहा, इसलिए चांदी की गाड़ कर वो जरा बाहर दिखाते हैं, ये सुन्नत नहीं है, सुन्नत ये है, अम्मा आयशा फरमाती है मैं अगर रोटी बनाती मेरे नबी खिला के देते, मेरे नबी खिला के देते, मुझे दूध की जरूरत पड़ती मेरे नबी धो के देते, मेरे नबी कचरा उठाया करते थे, रहमतुल्लिल आलमीन होने के बावजूद घर का काम अल्लाह के रसूल किया करते थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बेजार हो जाती, मैं बेजार हो जाती, मुझे नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कंधे पर सर रखकर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हबशियों को खेल दिखाया है 10 मरतबा उलमा ने तुम्हारे सामने से पेश किया है, मैं और नबी रनिंग रेस किए हैं, क्या फरमाती अम्मा आयशा, कभी हुआ है ये जिंदगी में, ये भी हदीस है, मैं और अल्लाह के रसूल आपस में रनिंग रेस किए हैं, एक बार मैं जीत गई नबी हार गए, मियां बीवी का ताल्लुक, दूसरी मरतबा नबी जीत गए, अरबी में एक लफ्ज बोलता हूं यहां से हिफ्ज करके जाओ, नबी ने कहा लालिका बिदिल का, क्या बोले जोर से बोलो जरा जोर से लालिका बिदिल का, कम से कम इतनी तो अरबी आनी चाहिए आपको, ये उसका बदला है, पहले हारा था अब जीता हूं, लालिका बिदिल का, ये करेक्शन होना हमारा हमारी बीवियों के साथ, हम उनके मालिक नहीं है, वो हमारी खातिमा नहीं है, वो हमारी नौकरानी नहीं है, बल्कि है क्या हो, सुनो नबी क्या कहते हैं, इस तरह तुम करो जो हम नबी अमारिल्ला, वो अल्लाह की अमानत है, वो अल्लाह की अमानत है, उसे
नबी ने कहा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्दों से भी कहा है। हर निकाह में मैंने कुछ बातें, कुछ हदीसें नौशो और औरत के लिए दी है, वो दो हदीसों पर आज की बात इंशाल्लाह खत्म कर लेते हैं। ख्वातीन तक मेरी बात जा रही है? ख्वातीन मेरी बात सुन रही है? मैं सवाल कर रहा हूं, जा रही है? आवाज इतनी तेज से जाएगी जी, जाएगी। अल्लाह के रसूल ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत के 8 दरवाजे हैं, जन्नत के 7 दरवाजे हैं, सॉरी जन्नत के 8 दरवाजे हैं, जहन्नम के 7 दरवाजे हैं, ठीक है। अल्लाह तबारक व तआला जहन्नम से हमारी हिफाजत फरमाए। जन्नत के 8 दरवाजे से इंशाअल्लाह अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु को पुकारा जाएगा, आप आइए, आप आइए। सुभान अल्लाह। औरतों में मेरी बहनों गौर से सुनना, औरतों में हर औरत को मौका है, हर बच्ची को मौका है। सुभान अल्लाह, हर बच्ची को मौका है, बस उसमें 4 बातें रहे। अरबी में ही चारों बातें पढ़ता हूं और ये निकाह में बिरयानी से ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है, इस निकाह में सलामी से ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है। हर औरत को अल्लाह ने मौका दिया है, पहली चीज 4 बातों में। अल्लाह के रसूल फरमाते इदा सल्लत खमसा, 5 वक्त की नमाज, जिंदगी में किसी को बोलने की जरूरत ना पड़े, पढ़मा नमाज, पढ़मा नमाज नहीं, सल्लत खमसा 5 वक्त की नमाज हमेशा पाबंदी से पढ़े, सौमत शहरा 1 महीने के रोजे हमेशा रखे। अल्हम्दुलिल्लाह कुछ औरतें मर्दों से इसमें आ गए, मैंने देखा, अल्लाह उसको साबित कदम रखे। तीसरी चीज अताअत ज़ौजहा, जरा मेरे साथ बोलो, जोर से बोलो, अताअत ज़ौजहा, हमेशा अपने शौहर की इताअत करे, अपने शौहर को कभी नहीं नहीं बोले, ना नहीं बोले, ऐसा नहीं होता, ना बोले, अताअत ज़ौजहा, शौहर की हमेशा इताअत करे। चौथी चीज हफीजत फरजहा, अपनी इज्जत की हिफाजत करे, कभी दामन पर दाग लगने ना दे। अल्लाह हू अकबर। जिस बच्ची ने ये 4 चीजें अपना ली, जन्नत के 8 दरवाजे उसके लिए खोले जाएंगे। अल्लाह हर बच्ची को उसकी तौफीक अता फरमाए। मर्दों के लिए आखिरी बात, और पहले मैं वो किताबें पढ़ देता हूं, कितनी किताबों में ये हदीस है, इब्ने माजा, सहीहुत तरगीब वतरहीब, मुस्नद अहमद, अबू दाऊद, कितनी किताबें हूं, हदीस की ये 4 किताबों में ये हदीस है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर मर्द से कह रहे हैं निकाह होने के बाद, मैंने हर शादी में कहा है, अभी इस हफ्ते में 2 मर्तबा कह के आ रहा हूं, निकाह होने के बाद हर मर्द से नबी कह रहे हैं उसके खाने की जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर, जो तुम खाते हो उसको खिलाओ। नबी का लफ्ज ऐसा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अंतु तईमहा इदा तईमता, जो तुम खाते हो उसमें से उसे जरा खिलाओ, पहला लफ्ज है। दूसरा लफ्ज वतक्सुहा इदा तसईता, जो तुम पहनते हो उसमें से उसे भी पहनाने की कोशिश करो। ये निकाह होने के बाद उसके खाने की, उसके पहनने की, उसके रहन सहन की जिम्मेदारी मर्द की है। कितनी बातें हुई थी, जोर से बोलो, आप अकेले ही बोल रहे हैं, कितनी बातें हुई, भूख शायद ज्यादा लग गई है, कितनी बातें हुई। तीसरा, मेरे साथ ये तीसरा लफ्ज पढ़ना और इंशाल्लाह अमल भी करेंगे, जोर से बोलो, इंशाल्लाह, बोलो जोर से, जोर से बोलो, समझे नहीं तुम्हें क्या है, करो, वला तदरिबिल वच, बोलो, चेहरे पे हाथ मत उठाओ। मर्दों नबी ने कहा है चेहरे पे मत मारो, तो चेहरा छोड़ के कहीं भी मार सकते हैं, दलील निकालने वाले के लिए निकलेगी ना, हाथ मत उठाओ, बोलने का मतलब ये। वला तदरिबिल वच, चौथा लफ्ज वला तुकब्बे, 4 लोगों के सामने बीवी को बुरा भला मत बोलो, बच्चों के सामने मां को मत डांटो, ये नबी ने कहा। वला तहजुर इल्ला फिल बैत, अनबन होगी घर में बात रखो, बाहर मत लेकर जाओ, वक्त हो चुका, अल्लाह से दुआ है अल्लाह अज़्ज़ा वजल हर निकाह को अल्लाह सुन्नत के मुताबिक करने और कराने के अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह इज़्तिवाजी रिश्तों को अल्लाह हमें मजबूत करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह एक दूसरे के हुकूक को अल्लाह हमें अदा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह इसराफ से बचाए, फजूल खर्ची से बचाए, शैतान के भाई होकर निकाह करने से अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए। अल्लाह ताला हर काम में ऐसे अमल की अल्लाह तौफीक दे जिससे अल्लाह राजी हो, वो नबी के तरीके पर हो, उसमें इखलास भी शामिल हो। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।